الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد دروشی کو نظر پیش کیجیے صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ و صحبہ و بارک و سلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. آج انشاءاللہ عز و جل نماز عشاء کے متعلق چند فضائل اور مسائل آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سنن ابن ماجہ میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو مسجد میں با جماعت یعنی جماعت کے ساتھ 40 راتیں نماز عشاء پڑھے اس طرح کہ پہلی رکعت فوت ہونے نہ پائے, یعنی پوری رکعتیں امام کے ساتھ اس کو ملے, تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے دوزخ سے آزادی لکھ دیتا ہے. دوسری حدیث شریف میں بیان فرمایا گیا کہ سب نمازوں میں منافقین پر سب سے زیادہ بھاری اور گیرا نماز نماز فجر اور عشاء ہے. ایک اور روایت میں, بیہقی کی روایت میں ہے کہ جو نماز عشاء کے لیے حاضر ہوا گویا اس نے نصف شب یعنی آدھی رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کی. اور ایک اور روایت میں ہے وتر کے متعلق کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے, وتر حق ہے, جو وتر کی نماز نہیں ادا کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے. یہاں تک ایک اور حدیث شریف میں ارشاد فرمایا گیا کہ جس نے قصدن نماز چھوڑی بلا وجہ شرعی نماز قضا کی تو جہنم کے دروازے پر اس کا نام لکھ دیا جاتا ہے. نماز عشاء کے متعلق چند مسائل آپ سماعت کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز عشاء کا وقت مغرب کا وقت ختم ہوتے ہی شروع ہو جاتا ہے اور طلوع فجر صادق تک رہتا ہے. ہم نے یہ پہلے بیان کیا تھا کہ مغرب کے بعد سرخی آتی ہے اور سرخی غائب ہونے کے بعد پھر کچھ سفیدی افق پر چھائی ہوئی ہوتی ہے, پھر اس کے جانے کے بعد تاریکی یعنی بلیکنس چھائی ہوئی ہوتی ہے ہر طرف. تو ہی تاریکی جب شروع ہو جاتی ہے تو عشاء کا وقت شروع ہو جاتا ہے. اگرچہ عشاء کی فرض نماز اور وتر نماز کا ایک ہی وقت ہے لیکن دونوں میں باہم ترتیب فرض ہے کہ اگر کسی نے عشاء کے فرض سے پہلے وتر کی نماز پڑھ لی یعنی پہلے وتر کی نماز پڑھی پھر 4 رکعت فرض ادا کی تو وتر کی نماز نہیں ہوئی, وتر کو فرض کے بعد ہی پڑھنا لازمی ہے. لہٰذا ایسے شخص کو جس نے پہلے وتر کی نماز پڑھی اس کے بعد فرض نماز پڑھی اسے دوبارہ فرض کے بعد وتر نماز لوٹانی پڑے گی. اگر کسی نے فرض کے پہلے کی 4 رکعتیں سنتیں غیر موقعہ نہ پڑھی ہو, یعنی جو عشاء کی فرض سے پہلے کی جو 4 سنتیں وہ کیا ہے, سنتیں غیر موقعہ, اگر کسی نہیں پڑھی ہو اور جماعت کے بعد وہ پڑھنا چاہتا ہے تو جماعت کے بعد کی جو 2 رکعت سنتیں ہیں یعنی فرض کے بعد جو 2 رکعت سنتیں عشاء کی پڑھتے ہیں اس کے بعد یہ پڑھ سکتے ہیں, اس میں کوئی ممانعت نہیں, کوئی حرج نہیں. فرض کے پہلے کی 4 سنتیں شروع کی تھی اور جماعت قائم ہو گئی, یعنی جو سنتیں غیر موقعہ تھی ہم نے شروع کر دی 2 رکعتیں تو اب جماعت شروع ہو گئی ہے, امام نے تکبیر تحریمہ کہہ دی ہے, تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے, تو 2 رکعت پڑھ کر سلام پھیر دے اور جماعت میں شریک ہو جائے. سنتوں کے اعادے کی ضرورت نہیں ہے, دوبارہ ان سنتوں کو پڑھنے کی ضرورت نہیں کیونکہ یہ سنتیں غیر موقع ہے, غیر موقع ہے. اگر زہر میں ایسا ہوا تو کیا ہوگا, ہاں پڑھنی پڑے, جی صحیح آپ نے فرمایا, دوبارہ آپ کو پڑھنی پڑے گی کیونکہ یہ سنت موقعہ ہے ظہر کی جو پہلی ہے. نماز عشاء سے پہلے سونا اور بعد نماز عشاء دنیا کی باتیں کرنا, دنیاوی قصے کہانیاں کہنا یہ سننا مکروہ ہے, یعنی ایسا نہیں کرنا چاہیے. یہ عادت بنانی چاہیے کہ ہم جلد سو جائیں رات کو, جلد سو جائیں اس سے مراد یہ نہیں کہ عشاء غائب کر کے نہیں, عشاء پڑھنے کے بعد جلد سو جائیں اور جلد اٹھیں, اسی میں صحت کے اوپر بھی بہت اچھا اثر ہوتا ہے, صحت برقرار رہتی ہے, اچھی صحت رہتی ہے اور ذہنی توازن بھی برقرار رہتا ہے اور آدمی فریش چست ہو کر کے اٹھتا ہے. جلدی سونے کی عادت بنائیے اور جلدی اٹھنے کی عادت بنائیے. البتہ ضروری باتیں, تلاوت قرآن, ذکر, دینی مسائل, صالحین کے واقعات, وعظ و نصیحت اور مہمان سے بات چیت کرنے میں حرج نہیں, لیکن ایسی بھی بات چیت نہیں کرنی چاہیے مہمان سے کہ مہمان خود اکتا جائے, یعنی ایک حد تک
मॉडरेट, इन मॉडरेशन। नमाज इशा में आखिरी दो रकत नफल खड़े होकर पढ़ना अफजल है और दूना सवाब है, और बैठ कर पढ़ने पर भी कोई एतराज़ नहीं। अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसई और इबन माजा हज़रत अली रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ताला वितर यानी एक है और वितर को महबूब रखता है, पसंद करता है, लिहाजा ऐ कुरान वालों वितर पढ़ो। नमाज वितर की तीन रकातें हैं और उसमें कायदे उला वाजिब है। कायदे उला यानी जो पहली दफ़ा हम बैठते हैं, कायदे उला में सिर्फ अत्तहिया पढ़कर खड़ा हो जाना चाहिए। अगर कायदे उला में नहीं बैठा और भूल कर खड़ा हो गया तो लौटने की इजाज़त नहीं, बल्कि आखिर में सजदे सहु कर ले। सही, वितर की तीनों रकातों में किरात फ़र्ज़ है, यानी वितर की तीनों रकातों में सूरह फातिहा के बाद हम सूरत को मिलाएंगे, सूरत मिलाना वाजिब है। वितर की तीसरी रकात में किरात के बाद, यानी वितर की तीसरी रकात में सूरह फातिहा और सूरत पढ़ने के बाद और रुकू से पहले कानों तक हाथ उठाकर अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेना चाहिए। तकबीर अल्लाहु अकबर जो है ना कहना, ये वाजिब है दुआए कुनूत के लिए, और फिर दुआए कुनूत पढ़कर रुकू करना चाहिए। वितर में दुआए कुनूत पढ़ना वाजिब है। अगर दुआए कुनूत पढ़ना भूल गया और रुकू में चला गया और रुकू में उसको याद आया तो अब उसको इजाज़त नहीं है कि वापस लौट कर क़याम की हालत में आए और दुआए कुनूत पढ़ ले, बल्कि नमाज वही मुकम्मल कर ले और आखिर में सजदे सहू कर ले। अगर दुआए कुनूत पढ़ना भूल गए और हम रुकू में चले गए, रुकू में हमें याद आया कि मैंने तो सूरह फातिहा भी पढ़ी थी, सूरत भी मिलाई थी, लेकिन मैं दुआए कुनूत पढ़ना भूल गया था, तो अब उसे इजाज़त नहीं कि वापस आकर के दुआए कुनूत पढ़े, बल्कि रुकू को मुकम्मल कर ले, सजदा भी कर ले और कायदे अखीरा में बैठ कर अत्तहियत के बाद एक तरफ सलाम फेरने के बाद दो सजदे कर, जैसे हम सजदे सहु करते हैं, इंशाल्लाह वो उसकी तलाफी हो जाएगी। दुआए कुनूत आहिस्ता पढ़नी चाहिए, इमाम हो या मुख्तदी या मुनफरिद यानी अकेला पढ़ने वाला हो, या अदा पढ़ता हो या कज़ा पढ़ता हो, या फिर रमज़ान में पढ़ता हो या और दिनों में पढ़ता हो, हर सूरत में दुआए कुनूत आहिस्ता पढ़नी चाहिए। जिसको दुआए कुनूत याद ना हो, बल्कि पहला मसला तो यही है कि हमें कोशिश करनी चाहिए, कोई अधेर उम्र का शख्स यानी बहुत लंबी उम्र हो गई बेचारे की, हाजी साहब की, और अब उनको याद करना कुव्वत हाफ़िज़ों का साथ नहीं देता है तो और दुआए कुनूत याद नहीं कर सकते हैं, तो इन उन उन लोगों के लिए मसला बयान किया गया है। वरना जिनको याद नहीं है उनको कोशिश करनी चाहिए। हम जैसे कि और चीज़ें याद कर लेते हैं, हर शख्स का फ़ोन नंबर जानते हैं और बैंक की शॉर्ट कोड और अकाउंट नंबर सबका जानते हैं, तो हमें ये तो याद करना चाहिए ना इंशाल्लाह। तो अगर किसी को बावजूद कोशिश के दुआए कुनूत याद ना हो, वो एक मरतबा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार पढ़ लिया करें, या तीन मरतबा, यानी अगर किसी को ये भी दुआ याद ना हो, यानी कोशिश के बावजूद भी याद ना होती हो, तो तीन मरतबा अल्लाहुम्मा ग़फिर लना ये कह दे वितर में, उसकी आखिर रकात में, तीसरी रकात में, बजाय दुआ कुनूत को अगर उसको याद ना हो तो अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार पढ़ ले, या फिर अल्लाहुम्मा ग़फिर लना कह दे अगर वो रब्बना आतिना भी उसको याद ना हो। वितर की कुनूत में मुक्तदी इमाम की मुताबत करे। अगर मुक्तदी यानी हम वितर की नमाज कब इमाम के साथ पढ़ते हैं, रमज़ान शरीफ माशाल्लाह, तो अगर मुख्तरी दुआए कुनूत से फारिग नहीं हुआ था, यानी उसकी उसने पूरी दुआए कुनूत नहीं पढ़ी थी कि इमाम रुकू में चले गए, तो मुख्तदी इमाम का साथ देते हुए रुकू करे, यानी रुकू में चला जाए, उसको छोड़ दे। अत्तहियात में क्या मसला था, अगर हम मुख्तदी है, अत्तहियात हम पढ़ रहे थे, कादी उला में थे, अभी हमने अत्तहियात अब्दू और रसूल तक नहीं पढ़ी थी कि इमाम खड़े हुए तीसरी रकत के लिए या चौथी रकत में आखिरी रकत में इमाम ने सलाम फेर दिया, यहाँ तक कि हमने अत्तहियात भी नहीं पढ़ी, तो हमें क्या करना चाहिए, हाँ हमें अत्तहियात पूरी पढ़नी चाहिए अब्दू और रसूल तक, अगरचे इमाम ने सलाम फेर दिया हो या अगरचे इमाम तीसरी रकत के लिए खड़े हो गए हों। जिस मसबूक को वितर की जमात की तीसरी रकत का रुकू मिला हो, वो इमाम के सलाम फेरने के बाद जब दो रकत पढ़ेगा उसमें कुनूत नहीं पढ़ेगा, यानी ये रमज़ान शरीफ की बात है कि जिस मसबूक को वितर की जमात की तीसरी रकत मिली, उसके रुकू में शामिल हो गया, तो जो इमाम के सलाम फेरने के बाद वो दुआए कुनूत नहीं पढ़ेगा।
जिस मसबूक मुक्तदी की वितर की जमात की तीनों रकातें छूट गई हों और वो कादे अखीरा में जमात में शामिल हुआ हो, वो इमाम के सलाम फेरने के बाद जब तीन रकात पढ़ेगा उसमें कुनूत पढ़ेगा। अच्छा, अब आपसे एक सवाल करता हूँ कि अगर कोई शख्स मसलन रमज़ान शरीफ में है और उसने एक रकात पाई इमाम के पीछे वितर की, वितर नमाज की एक रकात पाई, तो अब इससे कितनी पढ़नी है? दो पढ़नी है। तो वो दो कैसे अदा करेगा? दोनों में कादा करेगा या सिर्फ आखिर में कादा करेगा? दोनों में कादा करेगा। हाँ सही, जैसे कि मगरिब में हमने जिक्र किया था कि मगरिब में भी दो रकतें मिस हो तो जब हम खड़े होंगे इमाम के सलाम फेरने के बाद तो दो रकतें इस तरह अदा करेंगे कि उसमें किरात भी करेंगे, यानी सूरह फातिहा भी पढ़ेंगे और सूरत भी मिलाएंगे दोनों रकतों में, और पहली रकत में हम कादा भी करेंगे, उसमें अतहियात भी पढ़ेंगे और अतहियात पढ़कर खड़े हो जाएंगे आखिर रकत के लिए, उसमें भी सूरह फातिहा पढ़ेंगे और सूरत मिलाएंगे और रुकू सजदा करके कादे अखीरा अतहियात दुरूशे दुरू इब्राहिमी सलाम फेर देंगे। ईशा की नमाज कज़ा हो गई तो वितर की कज़ा पढ़नी भी वाजिब है। तो अगर कोई शख्स कज़ा पढ़ रहा है तो ईशा के लिए कितनी रकतें होगी? चार या सात? सात, सात रकतें पढ़ेगा। अगर छः कितना ही ज़माना गुजर गया हो, कस्तन कज़ा की हो या भूले से कज़ा हो गई हो, जब कज़ा पढ़े तो वितर की भी कज़ा पढ़े और वितर में दुआए कुनूत भी पढ़े। अलबत्ता कज़ा पढ़ने में तकबीर कुनूत के लिए हाथ न उठाए जबकि लोगों के सामने पढ़ता हो, ताकि लोगों को पता न चले कि ये कज़ा पढ़ता है। अलबत्ता घर में या तन्हाई में वितर की कज़ा पढ़ता हो तो तकबीर कुनूत के लिए हाथ उठाए और नमाज का कज़ा करना गुनाह है और गुनाह का इजहार करना भी गुनाह है। लिहाजा कज़ा नमाज पढ़ते वक्त किसी पर जाहिर ना होने दे कि कज़ा पढ़ता है। यानी इतनी एहतियात बयान की गई है कि पहली बात तो ये कि हमने कज़ा नमाज की, और दूसरी बात ये कि कज़ा को अलल एलान लोगों के सामने कहना कि हमने कज़ा की। अगर आप मसलन जहर की नमाज के बाद तीन रकत पढ़ेंगे, तीसरी रकत में आप हाथ उठाएंगे तो लोगों को पता चले कि ये कज़ा नमाज पढ़ रहा है, इसलिए ऐसा नहीं करना चाहिए लोगों के सामने जब आप पढ़ते हो। अल्लाह ताला हम सबको मसाले शरिया सीखने उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।